पहलगाम हमला जो जनता को दिखाया गया वो पूरा सच नहीं जो हमला नहीं है मैं अशोक कुमार भारतीय सेना में एक सीनियर अधिकारी हूँ आज मैं ऐसे मुद्दे में विचार रख रहा हूँ जो मेरे विवेक में भारी पड़ता है पहलगाम हमला जो जनता को दिखाया गया वो पूरा सच नहीं है हमले के समय जानकारी की विफलता और तत्काल मीडिया की कहानी ये सभी गंभीर सवाल खड़े करती है अपनी सेवा के वर्षों में मैंने कई ऑपरेशन देखे हैं लेकिन ये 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 अलग परिस्थिति थी, सारे साइन सभी एक झूठे फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की संभावना की ओर इशारा करते हैं एक ऐसा हमला जो बाहर से तो आतंकवाद दिखे लेकिन वास्तव में अंदरूनी राजनीतिक उद्देश्यों को पूरा करते हैं सबसे ज्यादा दर्दनाक बात यह थी हमारे सैनिक हमारे सिपाही जमीन पर पड़े थे और कई घंटों तक कोई नहीं उठा उनको उठाने आया ना कोई मेडिकल सहायता आई ना कोई कमांड ऑफिसर आया ऐसा लग रहा था कि ये सब कुछ पहले से ही निर्धारित हो एक सैनिक के रूप में कर्तव्य से सीमाओं की रक्षा करना नहीं बल्कि सच्चाई की भी रक्षा करना है ये के सामने चुप रहना देशभक्ति नहीं চাই সবশেষ বলবো আপনারা তো শুনছেন কি বলছে বন্ধুরা তবে আমি ওই হিন্দু ভাইটার জন্য দোয়া করি যে সত্য বলার জন্য যে সত্য সকল ধর্মের সত্যবাদী কিছু লোক আছে যেটা এই ভাইটার প্রমাণ করলো আবারও ভাইটার প্রতি সেলুট সম্মান শ্রদ্ধা বেড়ে গেল